एक पेशेंट, इनका नाम हबीबुर रहमान है, आए हुए हैं। इनको सर्वाइकल का प्रॉब्लम हो गया था। इनकी सर्वाइकल के अंदर C5 और C6 का मोरा जो उनसे अपनी जगह से सबलेक्टेड था, हम उसको आज आपको ठीक करके दिखाते हैं कि सर्वाइकल के C5 और C6 को कैसे ठीक किया जाता है। सर्वाइकल के अंदर जब C7, C6, C5 सबलेक्टेड हो जाता है तो हम उसे अपनी रोटेशनल मूवमेंट को ठीक करने के लिए गर्दन को रोटेट करते हैं। ओके। ढीला ढीला छो। नेक्स्ट साइड में मूव करें। The difference is clear. Both the two feet equal to each together. Okay. आपका नाम? हबीबुर रहमान। क्या तकलीफ थी आपको? जी मेरे सिर दर्द है पीछे। अच्छा। सिर दर्द है हूँ तो माशाल्लाह तो सजे सही कितना ना माशाल्लाह बहुत चंगे जेल लुक दिए जी जगह लुक दिया सेटिंग की थी माशाल्लाह हूँ ऐसे घूम लेता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप मुतमईन हैं इस ट्रीटमेंट से? जी हाँ बिना कोई आंसू जाओ वैसे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। दूसरे लोगों को आप क्या रिकमेंड करेंगे? ये आंसू इंशाल्लाह सारी तबीयत चंगी थी कि हफ्ता थी गया वो ओके से डॉक्टर साहब आए यार ना पैसे भी कोनी गुजारा भी किया सी ते काम ही थी गई है मैं आदमी ऑपरेशन थी सी ऑपरेशन ना साइड थी भी वजह से वजन दिखाओ पहले थे हैं तो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह सारी सीख थी। ठीक है